दोस्तों, क्या आपको पता है कि कौन ऐसा पक्षी है जो उड़ते समय आवाज़ नहीं करता है? तो दोस्तों नहीं जानते हो तो अब जान लो। एक ही मात्र दोस्तों पक्षी है चमगादड़। जो दोस्तों चमगादड़ उड़ता है तो आवाज़ नहीं करता है और ये कहीं भी लटका ही रहता है। तो दोस्तों अगर देखना है आपको तो शाम के समय दोस्तों ये निकलते हैं। तो आप शाम के समय चमगादड़ को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स कुछ नया जाना हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी ऑन कर दें ताकि ऐसे वीडियो